यहाँ पर आपको मौसम की अहम तरीन खबर से आगाह करते चलें। डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज का कहना है कि मगरिबी हवाओं के असरात के तहत कराची में साइबेरियन हवाएं चल रही हैं। आइंदा चंद रोज में दर्जे हरारत मजीद गिरने का इम्कान है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज ने ये बात बताई। उनका कहना है कि 15 और 16 दिसंबर को मगरिबी हवाओं का एक और सिस्टम शुमाली इलाकों को मुतासिर कर सकता है। डायरेक्टर महकमा मौसमियात सरदार सरफराज ने बताया कि इस मगरिबी सिस्टम के बाइस कराची में मौसम मजीद सर्द होने का इम्कान है। उन्होंने मजीद कहा है कि आइंदा 3 रोज के दौरान कम से कम दर्जे हरारत 14 से 16 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के डायरेक्टर सरदार सरफराज का ये भी कहना है कि 10 दिसंबर के बाद दर्जे हरारत 11 से 12 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान रह सकता है।